देखिए बेगम, मैंने आपको कितनी बार कहा कि माह रमजान के महीने में खुदा के लिए लिपस्टिक और ब्लश ऑन मत लगाया करें। आप जहन्नम के आग में जलने का सामान पैदा कर रही है, वो भी अपने ही हाथों से। वो कैसे? देखिए जैसे सिगरेट, तंबाकू, चरस, गांजा, ये तमाम तर चीजें लयानी और फजूलियात है, तो ठीक इसी तरह ये ब्लश ऑन और लिपस्टिक भी लयानी और फजूलियात है। मुझे बताइए, मुझे जरूर बताइएगा कि क्या आज तक कोई लड़की बिना लिपस्टिक लगाए या लिपस्टिक ना लगाने की वजह से मरी है? नहीं, लेकिन आज एक आदमी लिपस्टिक की वजह से जरूर मरेगा। माह रमजान के महीने मरेगा? माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। वो खुशनसीब कौन है? तुम।